तो खांसी के कई प्रकार हैं। पहली है गीली खांसी। इसमें कफ या बलगम निकलता है। ये फेफड़ों को साफ करने में मदद करता है, जैसे कि सर्दी, जुकाम या फ्लू के दौरान। सूखी खांसी, इसमें बलगम नहीं निकलता, लेकिन गले में जलन या सनसनाहट होती है। ये अक्सर एलर्जी, अस्थमा या सिगरेट के धुएं से हो सकती है। तीव्र खांसी, ये अचानक और तेज होती है, जो 2-3 हफ्तों में ठीक हो जाती है। क्रूप खांसी, ये वायरल इन्फेक्शन के कारण होती है, जिसमें श्वास नली में सूजन आ जाती है। बच्चों में इससे अजीब सी खांसी और सांस लेते वक्त कर्कश आवाज सुनाई देती है। पुरानी खांसी, ये वयस्कों में 8 हफ्तों से ज्यादा और बच्चों में 4 हफ्तों से ज्यादा तक रहती है।